अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो? मेरा खैरियत से होंगे। अगर आप यूपीएस के ऊपर फ्रिज वगैरह या आप 4.5 या 5 एम्पेयर का जिस चीज़ का टार्क लोड है वो चलाना चाह रहे हैं और ओरिजिनल वो 250 या 300 वाट लेती है, तो आप परेशान हैं कि किस तरह उसको चलाएं यूपीएस के ऊपर। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक बड़ा ज़बरदस्त फार्मूला जनरेट कर लिया है। ये रोटी चेंज ओवर आप देख रहे हैं, इसके थ्रू हमने बड़ा कामयाब तरीका कर लिया जिससे आपका टार्क लोड ख़त्म हो जाएगा। अगर कोई भी टार्क लोड वाली चीज़ है वो आपकी बिजली के साथ लगा के ऑन हो जाएगी और आपकी वो सारा दिन चलती रहेगी जब तक उसको सूरज पीछे सपोर्ट करता रहेगा। तो इस हवाले से इंशाल्लाह हम डिटेल वीडियो जो है वो अपने चैनल के ऊपर ला रहे हैं FIEC इन्वेंशंस के ऊपर। तो अगर आप चैनल के ऊपर न्यू हैं तो मैं आपको लाजमी रिक्वेस्ट करूँगा कि आप चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को भी प्रेस करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे और कोई आपका सवाल हो तो आप लाजमी कमेंट सेक्शन में जो है वो पूछ सकते हैं, जो भी क्वेश्चन हो तो उसका हम इंशाल्लाह आपको आंसर भी प्रॉपर देंगे। और व्हाट्सएप नंबर भी स्क्रीन के ऊपर है। मज़ीद आपको अगर रहनुमाई चाहिए तो भी इंशाल्लाह मिलेगी। इसके कनेक्शंस किस तरह चलाना है डिटेल वीडियो भी इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाज़िर करेंगे। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।